अस्सलाम वालेकुम। आज मैं डॉक्टर के पास गई थी तो पहले तो मुझे डाउट था, अभी मुझे डॉक्टर ने बताया तो माशाल्लाह इस 2 बच्चे हैं और ये हमने इसका 1-2 हफ्ते के बाद हम इसको डॉक्टर के पास भी लेकर जाएंगे और इसका खाद खुराक जो भी है उसका भी हम ख्याल रखेंगे। तो अभी हमारी माशाल्लाह हमारी ये देगी बच्चे देगी, वो पता नहीं 2 देगी या 3 देगी बच्चे। तो आप लोगों को बताना, तो हम इसका नाम जो है तो हमने इसका मंटू रखा है, तो आप लोग बताएं इसके बच्चे के हम नाम क्या रखेंगे, वो आपको रखना है ना।